आज हम दोनों परिवार यहाँ पर मत्कू द्वीप में बोटिंग का मजा लेते हुए बड़े ही आशीषित फील कर रहे हैं हम लोग। इसी प्रकार से प्रेम जो है सभी के बीच में बना रहे। ये नए जनरेशन के जितने भी बच्चे हैं वो सभी को एक सीख मिलनी चाहिए कि हम सब एक साथ मिल करके ही आगे चल सकते हैं। प्रभु इस परिवार को आशीष दे। सबको लो जय मसीह की। जय मसीह की। जय मसीह की।